वाह दोस्तों, देखो हम खिलौना खरीदने आ गए। हो कितनी सारी खिलौना है इसके पास। चलो दुकानदार से बात करते हैं। ओ दुकानदार साहब, इसका कितना दाम है ये डंपर का? 20। अरे वाह, 20 बोल रहा है दोस्तों। लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए दोस्तों? काफ़ी महंगा है। लेकिन दोस्तों हम 10 बोलेंगे। दुकानदार हम 10 रुपया देंगे। नहीं 20। अरे वाह, ये तो 20 बोल रहा है। लेकिन दोस्तों लेना होगा क्योंकि दोस्तों डंपर काफ़ी अच्छा है। चलो दोस्तों हम खरीद कर और यहाँ पर जमा करते हैं एक एक करके। ओह दोस्तों, इसका कितना दाम है दोस्तों? ओ दुकानदार बताओ इसका कितना दाम है? 30। अरे एरोप्लेन का तो 30 बोल रहा है। लेकिन दोस्तों ये चलता है या नहीं पहले चेक करना होगा। चलो दोस्तों इसका चेक करते हैं। अरे वाह दोस्तों, एरोप्लेन तो बिल्कुल सही है। चलो दोस्तों इसको उठा कर लाते हैं। एरोप्लेन तो बिल्कुल सही है दोस्तों, इसको खरीदना पड़ेगा। चलो कितना बोले दोस्तों? इसका दुकानदार कितना दाम है? 30। 30। वाह, चलो दोस्तों इसको खरीद लेते हैं और इसको भी यहाँ पर रखते हैं। वाह देखो दोस्तों, हमने दो दो गाड़ी खरीद लिया है। अरे ओहो हो, यहाँ देखो दोस्तों डोरेमोन। ये तो हमको बिल्कुल ही बहुत पसंद है दोस्तों। आपको पसंद है कि नहीं जल्दी जल्दी बताओ। अरे डोरेमोन का कितना दाम है? 50। ओह माय गॉड, ये तो 50 बोल रहा है दोस्तों। दोस्तों ये तो काफ़ी खूबसूरत है लेकिन दाम काफ़ी अधिक है दोस्तों। हम बोलेंगे 10 रुपया। 10 रुपया देंगे। नहीं 50। वाह दोस्तों, ये तो कम नहीं कर रहा है लेकिन लेना तो पड़ेगा। चलो दोस्तों इसको भी खरीदते हैं और दोस्तों इसको डंपर में हम लोड कर देंगे। ओह वाह, तो सो गया। अरे तुम डंपर में बैठ जाओ। वाह, अरे दोस्तों तो रेलगाड़ी है, हमको काफ़ी पसंद है दोस्तों रेलगाड़ी। आपको रेलगाड़ी में चढ़ना पसंद है दोस्तों? चलो पहले इसको चलाते हैं। अरे वाह, ये तो नीचे भी चलता है दोस्तों। चलो इसको यहाँ पर पटरी में चलाएंगे। अरे वाह दोस्तों, ट्रेन तो बिल्कुल सही है। ये देखो दोस्तों ये तो चल रहा है लेकिन दोस्तों इसका एक चक्का नहीं घूम रहा है। वाह देखो दोस्तों अब चलने लगा और ये ट्रेन नीचे गिर गया। चलो इसको सीधा करते हैं। दोस्तों इस ट्रेन को खरीदते हैं। दुकानदार बताओ इस ट्रेन का कितना दाम है? 30। कितना? 30। अरे वाह, इसका भी 30। चलो दोस्तों इसको भी खरीदते हैं। काफ़ी खूबसूरत है दोस्तों। चलो इसको भी यहाँ पर लोड कर लेते हैं दोस्तों और इन पटरियों को भी। वाह देखो दोस्तों, मैंने पटरी भी यहाँ पर ले आया है और इसको यहाँ पर। लेकिन दोस्तों ट्रेन को हम यहाँ पर पटरी में ही रखेंगे। और दोस्तों ये देखो मैंने इतनी सारी गाड़ियाँ खरीद लिया है। और देखते हैं दोस्तों। अरे वाह दोस्तों, ये तो हेलीकॉप्टर है। ओह काफ़ी खूबसूरत है। चलो दोस्तों इसको चला कर देखते हैं। अरे वाह दोस्तों, ये देखो हेलीकॉप्टर जा रहा है। ओ माय गॉड, ये देखो। ओ हो, ये देखो दोस्तों हेलीकॉप्टर तो मैंने खरीद लिया है। ये तो काफ़ी खूबसूरत। ओ हेलीकॉप्टर का तो दाम ही नहीं पता लेकिन दोस्तों हम इसको चुरा लेते हैं, जल्दी जल्दी से यहाँ पर रखते हैं। ओहो रहने देते हैं। चलो दुकानदार को नहीं बताएंगे दोस्तों कि मैंने हेलीकॉप्टर चुरा लिया है। ओहो ये देखो दोस्तों जेसीबी भी है। दुकानदार जेसीबी का कितना दाम है? 15। 15 रुपया। वाह दोस्तों, जेसीबी तो 15 रुपया में ही मिल रहा है। यह काफ़ी खूबसूरत है दोस्तों जेसीबी। अरे लेकिन इसका तो ये टूट गया है, हम ये नहीं खरीदेंगे दोस्तों। टूटा हुआ जेसीबी है, चलो इसको रहने देते हैं। ओह ये तो गैस सिलेंडर चूल्हा है दोस्तों। वाह, लेकिन दोस्तों इसके लिए तो प्रेशर कुकर चाहिए। ओह यहाँ पर देखो दोस्तों प्रेशर कुकर भी बिक रहा है। चलो प्रेशर कुकर को खरीदते हैं। ओह ये क्या है दोस्तों? अरे कुकर ही है। ये भी कुकर है दोस्तों। वाह, चलो दोस्तों एक में चावल चढ़ाएंगे एक में दाल। ओह काफ़ी खूबसूरत है। और ये देखो दोस्तों सिलेंडर है। वाह, लेकिन दोस्तों इसका तो मुंह ही नहीं है, गैस किधर से निकलेगा? चलो फिर भी ले लेते हैं दोस्तों क्योंकि काफ़ी अच्छा है। और देखो दोस्तों पैरोट है, ये तो अकेले में यहाँ पर बात कर रहा है। चलो दोस्तों इसको ऊपर में रखते हैं। ओह ये देखो दोस्तों मैंने पैरोट को ले आया है। ओह यहाँ पर देखो दोस्तों काफ़ी खूबसूरत लग रहा है लेकिन ये तो सीधा नहीं हो रहा है। ओह वाह वेरी नाइस दोस्तों, देखो